हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको मृगांक के टॉयज़ दिखाने जा रही हूँ। ये देखो, बहुत सारे टॉयज़ हैं और बहुत सारी कार्स हैं। सो चलो आज हम आके देखते हैं कौन कौन सी कार्स हैं। ये कौन सी कार है? ये ऑरेंज कार है, ग्रीन कार, ब्लैक कार, वाइट कार, येलो कार एंड ये क्या है? ये एक बिग सा मोटर ट्रक है। देखो देखो, इसके व्हील्स कितने थिक हैं, मोटे हैं। और ये क्या है? ये देखो, एक बहुत सुंदर सा ऑटो है। सी, ये छोटे से ऑटो है। सी, देखो, वाह। और ये देखो, ये क्या है? एक ये मोबाइल फोन है। वाह, यहाँ देखो कौन सी कीज है। ये कौन से कलर की की है? रेड। ये कौन से कलर की है? ब्लू। ये कौन से कलर की है? ग्रीन। एंड दिस वन रेड। और ये वाली येलो। येलो। वेरी गुड मृगांक। अब चलो हम बिग्स वाली टॉय को कार को देखते हैं। ये कौन सी कार है? बिग। ये कौन से कलर की कार है? ग्रीन कलर की कार है। ये जीप है। ये ब्लैक है। ये ग्रीन कार है। और एक ये है भी ग्रीन कार है। ये ब्लू कार है। और यहाँ पे बहुत सारे सॉफ्ट टॉयज हैं। ये क्या है? ये टेडी बियर है। हेलो टेडी। ये कौन है? ये एक सॉफ्ट टॉय है। ये है डॉगी। और ये कौन है? ये तो आप सब लोग जानते हो कि ये कौन है। ये नोबिता है। नो, ये तो डोरेमोन है। और ये एक पिंक टेडी है। और ये है शीप। ये एक रेड शीप है। और यहाँ एक इतनी लंबी सी क्या है? ट्रेन। ट्रेन का डाली है। ट्रेन तो जाती है, ट्रेन तो सब जगह जाती है। और क्या मैं देख रही हूँ? ये हेलीकॉप्टर है। ये देखो, हेलीकॉप्टर। ये हेलीकॉप्टर चलता है। हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर।